एवं आंचलिक पाणीपाग वैज्ञानिक पक्ष सामना कड़ा सूचना जे गभीर अवपातर प्रणत है बात्या हमन दुर्बल हो बात्या हमन गभीर अवपातर प्रणत होता सूचना देती पाणीपाग विभाग। यह 6 घंटा मध्य आहरी दुर्बल हो अवपात और परवर्ती 6 घंटा मध्य सदृश लघुचाप क्षेत्र प्रणत होवार संभावना रही। यार प्रभाव में आसंता 24 घंटा मध्य राज्य किसी जिले में वज्रपात सह वर्षा होवार संभावना नहीं पाणीपाग विभाग पक्ष सूचना जारी कर तेज आगु ओडिशार केते वर्ष वर्षा रही केउ जिले बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षार संभावना अधिक रही। वीडियो संपूर्ण अपडेट जाना पूर्व वीडियो गोटे लाइक करूँ सांगसाथी मानक बहुमात्रा शेयर करूँ। जदि आम चैनल आप प्रथम थर वीडियो देखते चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन प्रेस कर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर रखुँ जहाँफल जेकोसी पाणीपाग लाटेस्ट अपडेट आप सर्वप्रथम पाइपर। तो बर्तमान मिलता सूचना जे गजपति गंजाम कंधमाल नयागढ़ रायगढ़ मालकानगिरी कोरापुट केन्दुझर मयूरभंज जाजपुर और भद्रक जिले किसी जिले में बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा होवार संभावना थी पाणीपाग विभाग पक्षर सतर्क सूचना जारी कर तेज 24 घंटा कौन सतर्क सूचना नथिबा बेले अवशिष्ट जिले में पाग सुखिला रही पूर्वानुमान कर पाणीपाग विभाग। मत्स्यजीवी मानक आहरी सतर्क सूचना नहीं स्पष्ट कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। सेहीपरि आगामी 5 दिन बा 31 तारिख राज्य सुखिला पाग रही पूर्वानुमान कर पाणीपाग विभाग। अन्यपटे गत 24 घंटे राज्य में मेघुआ पाग सह केतेक स्थान में हालुकार मध्यम धरण वर्षा होवार संभावना रही। यह क्रम में रायगढ़ गुणपुर सर्वाधिक 4.8 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होती। एणिक राज्य सुखिला पाग सह तापमात्रा बढ़ी पूर्वानुमान कर पाणीपाग विभाग। सेहीपरि अन्यपटे पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार बात्या हमन गभीर अवपात परिणत हो बांग्लादेश उपकूल अतिक्रम कर संभावना रही। धीरे धीरे घनीभूत होता बात्या हमन अति भीषण बात्या रूप नहीं बांग्लादेश उपकूल में खेपुपड़ा और टीटांग मध्य स्थलभाग छुईवा नहीं पूर्वानुमान कर टीटागांग लैंडफॉल कर बात्या हमन। यापर बात्या दुर्बल हो गभीर अवपात परिणत हो सारी। आज सका प्रभाव में मणिपुर मिजोराम त्रिपुरा दक्षिण और आसाम मेघालय वर्षा संभावना नहीं पाणीपाग विभाग पक्ष सतर्क सूचना जारी कर। आज और आसंता काली नागालैंड मणिपुर और पूर्व अरुणाचल प्रदेश हालकर मध्यम धरण वर्षा होवार संभावना रही। से सतर्क रुहतु। आपण अंचल वर्तमान पाणीपाग किपरि रही आमको कमेंट माध्यम जनातु। रिपोर्ट न्यूज टाइम।